Namaskar दोस्तों, I hope you are doing well. Today's topic is computer repairs. Today a faulty computers has arrived. We are going to repair it step by step. Let's see what's wrong. We are it's fixed together. So first of all, I'm going to switch on power buttons and click on the power button on the computers. I can see here beep sound. I know you can see here beep sound, which usually means a hardware issue. Okay, power supply is properly. Then I will open the lid this computer. Oh wow, look like a spider has built full house inside the CPU. Anyway, let's ignore the spider and focus on the repair. Now I am switch off the electric board. First of all, I am removing the RAM because most beep sound errors are due to RAM or motherboard. I will rub this side a bit and then put the RAM back in place. तो मैं रैम को थोड़ा सा किसी भी चीज से रगड़ देता हूँ, जैसे कि मेरे पास अभी है स्क्रू ड्राइवर से मैं ध्यान से रगड़ रहा हूँ। आप लोग भी ध्यान से रगड़ेंगे। मेमोरी का रैम का जो भी कंपोनेंट्स है वो कहीं डैमेज ना हो जाए, ध्यान से रगड़ेंगे, नहीं तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे। अब मैं इसे रगड़ दिया और इसे लगा देता हूँ, जैसे कि मैं अभी इस तरह से लगा दिया। नाउ आई एम रिमूविंग द सीपीयू फैन। तो दोस्तों ध्यान रहे, जब सीपीयू फैन बाहर निकाल रहे हैं और हम स्क्रू ड्राइवर चला रहे हैं तो ध्यान से चलाएंगे, कहीं ये मदरबोर्ड को चोट ना करे। अगर गलती से मदरबोर्ड पे चला गया या चोट लग गया मदरबोर्ड को, तो इसके जो चिप्स लगे हुए रहते हैं, सारे कंपोनेंट्स लगे रहते हैं पूरे मदरबोर्ड में, इसमें से कहीं एक जगह में चोट लग गया तो ये खराब होने का ज्यादा चांसेस रहता है और इसके चलते, थोड़ी सी खराबी के चलते ये ज्यादा खराब हो जाएगा और आपके लेने के देने पड़ जाएंगे। तो मैं इस तरह से सीपीयू फैन को निकाल लिया। अब मैं इस केबल को निकाल लेता हूं। ये सीपीयू फैन का केबल है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी धूल बैठी हुई है। ओ माय गॉड, थर्मल पेस्ट इज टोटली डाइड आउट, नॉट अ सिंगल ड्रॉप लेफ्ट। नो वरी, लेट्स अप्लाई फ्रेश थर्मल पेस्ट। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं सीपीयू फैन को बाहर निकाल लिया है। अब इधर साइड में रख देता हूं इसे। अब इसे साइड में रखने के बाद मैं अब प्रोसेसर को देखता हूं, तो आप देख सकते हैं ये हमारा प्रोसेसर है, कितना छोटा सा रहता है। नाउ आई एम टेक आउट द प्रोसेसर एंड रब इट अ बिट एंड देन पुट इट बैक इन। तो इस तरह से हमने बाहर निकाल लिया है। अब आप देख सकते हैं ये प्रोसेसर पूरा का पूरा सूखा पड़ा है, थर्मल पेस्ट एक भी बूंद नहीं है। प्रोसेसर के हम इस साइड को थोड़ा सा रब करेंगे, थोड़ा सा रगड़ेंगे ताकि ये अच्छे से चलने लगे। कोई कोई केस में ऐसे कार्बन आ जा रहते हैं, तो इस वजह से ये बीप का साउंड या फिर नो सिग्नल का इशू आता है। तो इस तरह से हम इसे पोंछ पाछ करके लगा दिया वापस। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा थर्मल पेस्ट यूज करेंगे, जो कि हमारे पास पहले से ही पड़ा हुआ था। जब भी कोई स्टूडेंट्स हमारे पास सीपीयू बनाने के लिए लेके आते हैं, तब हम यहाँ पर बना करके देते हैं, साथ ही थर्मल पेस्ट भी नया डाल करके देते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पर थर्मल पेस्ट डाल लेते हैं, थोड़ा सा, ज्यादा भी नहीं डालना है। अगर ज्यादा डाल देते हैं तो ये क्या है, सीपीयू फैन जब लगाएंगे तो ये ओवरफ्लो यानी कि मतलब बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम बहुत कम लगाएंगे। अब इसी तरह से सीपीयू फैन के ऊपर भी मैं थोड़ा सा लगा देता हूं और इतना लगाने के बाद अब मैं इसे फिक्स कर देता हूं। तो ध्यान रहे, इसे अब फिक्स करते समय भी बराबर से फिक्स करना है और इसे स्क्रू ड्राइवर से अच्छे से टाइट कर देना है, ताकि ये फिर से नो सिग्नल का प्रॉब्लम या बीप का साउंड ना आए। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैं अभी यहाँ पर फिट कर रहा हूँ। थोड़ा सा ये वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि ये वीडियो ज्यादा लंबा ना हो। ये वीडियो को आगे तक देखते रहिएगा। अब ये कंप्यूटर हमारा ठीक होगा या नहीं होगा, मुझे आशा है ये कंप्यूटर ठीक हो ही जाएगा, क्योंकि बीप जो साउंड आता है अक्सर रैम का या फिर मदरबोर्ड का एरर्स रहता है या इशू रहता है। तो फाइनली मैंने फैन को अच्छे से टाइट कर दिया है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। लेट्स ट्राई टू टर्न इट ऑन नाउ। Oh no, still getting the beep sound.
तो स्टूडेंट देख सकते हैं यहाँ पर फिर से बीप का साउंड आ रहा है। अभी मैं यहाँ पर सीपीयू को बंद कर देता हूँ। नेवर माइंड, लेट्स चेंज द रैम वंस एंड सी व्हाट हैपेंस। मैं ये रैम को निकाल दिया। ये रैम मुझे लगता है कि खराब हो चुका है। हमारे पास एक रैम है सेंटर में पड़ा हुआ है। अब उस रैम को लेकर के हम यहाँ पर फिट कर देंगे। ये यहीं पे लगा हुआ पुराना रैम है जो कि हम साइड में रख देते हैं। अब इस रैम को फिट कर देते हैं। अब आप ध्यान रखेंगे इसका जो खांचा होता है उसे सही ढंग से लगा देंगे और रैम का जो रेट होता है DDR वो भी सही होना चाहिए, अन्यथा ये नहीं लगेगा। Let's try to turn it on now. And look at that, the computer is finally working. तो स्टूडेंट्स हमने सारे कंपोनेंट्स अटैच कर दिया है, सारे वायर्स को भी फोज पास करके लगा दिया है। अब प्रोसेसर भी निकाल लिया था और लगा लिया। अब यहाँ पर हम लोग चालू करके देखते हैं अब क्या रिस्पॉन्स करता है हमारा कंप्यूटर। तो स्टूडेंट्स सुन सकते हैं अब हमारा कंप्यूटर है बीप का साउंड नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब ये फिक्स हो चुका है। अभी आप स्क्रीन भी देख सकते हैं, ये स्क्रीन आना भी शुरू हो गया है। जब भी नो सिग्नल का प्रॉब्लम होगा या बीप का साउंड होगा तो आप यहाँ पर इस कंप्यूटर को फिक्स कर सकते हैं घर पर ही। इसके लिए रिपेयर सेंटर जाने का जरूरत नहीं है, आपको बेसिक्स रिपेयर पता होना चाहिए। तो चलिए हम देखते हैं कंप्यूटर को, यहाँ पर कुछ चला कर देखते हैं क्या ये यहाँ पर कीबोर्ड माउस काम कर रहा है या फिर ओनली सीपीयू चालू हो गया है। तो स्टार्ट करते हैं। मैं अब यहाँ पर केबल्स को अटैच कर देता हूँ सीपीयू का, सॉरी कीबोर्ड्स का और माउस का। अभी मैंने माउस और कीबोर्ड्स अटैच कर दिया। अब मैं माउस को चला करके देखता हूँ। तो आप देख सकते हैं माउस स्क्रीन में यहाँ पर चल रहा है। मैं रिफ्रेश भी कर रहा हूं तो ये रिफ्रेश हो रहा है। तो मैं यहाँ पर कोई एक सॉफ्टवेयर को ओपन करके देखता हूं। अब यहाँ पर आया, ऑल प्रोग्राम्स में आने के बाद यहाँ पर ऑल एक्सेसरीज में जाकर के नोटपैड ओपन कर लिया, तो नोटपैड भी ओपन हो गया। अब मैं इसे क्लोज कर देता हूं। अब मैं यहाँ पर कीवर्ड को टेस्ट करता हूँ। कीवर्ड को टेस्ट करने के लिए मैं यहाँ पर कंट्रोल प्लस विंडो बटन प्लस R प्रेस कर दिया। यहाँ पर नोटपैड ओपन करके देखता हूँ। ठीक है, नोटपैड ओपन करने के लिए मुझे एक कमांड देना पड़ेगा जो कि नोटपैड का है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप स्टूडेंट्स स्क्रीन में नोटपैड ओपन हो चुका है। इसका मतलब है कीवर्ड्स भी प्रॉपरली काम कर रहा है और माउस भी काम कर रहा है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही। सी यू इन द नेक्स्ट वन। लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू।